नमस्कार दोस्तों, चंद्रावती की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे टेस्टी और हेल्दी लड्डू। ये लड्डू रोज एक खाने से आपके शरीर को ताकत तो मिलेगा ही, साथ में जोड़ों के दर्द भी कम हो जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में 4 से 5 चम्मच घी डालेंगे और इसे मीडियम आंच पर गरम कर लेंगे। घी गरम हो गया है, अब इसमें 30 ग्राम गोंद डालेंगे और इसे अच्छे से फूटने तक मीडियम आंच पर भून लेंगे। इसे तेज आंच पर नहीं तलना है, क्योंकि ऊपर से तो फूट जाता है लेकिन अंदर से ये कच्चा ही रह जाता है, तो इसलिए हम इसे लो मीडियम आंच पर तलेंगे। गोंद हमारा अच्छे से फूट गया है, अब इसे हम निकाल लेंगे। इसी घी में हम 14 से 15 काजू और 14 से 15 बादाम डालेंगे और इसे हल्का लाल होने तक भून लेंगे। काजू और बादाम अच्छे से लाल हो गया है, अब इसे हम निकाल लेंगे। अब इसमें हम 100 ग्राम सूखे खजूर डालकर भून लेंगे। हमने खजूर में से बीज निकाल लिए हैं। हम इसे लगभग 1 से 1.5 मिनट तक धीमी आंच पर भूनेंगे। खजूर के बहुत सारे फायदे होते हैं। खजूर खाने से खून बढ़ता है, ताकत बढ़ता है और भी बहुत फायदे हैं। तो आप कभी भी लड्डू बनाएं तो इसे जरूर डालिएगा। खजूर भी हमारा अच्छे से भून गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। अब इसमें हम 15 ग्राम खरबूज के बीज डालेंगे और इसे 10 से 12 सेकेंड के लिए भूनेंगे। इसे भूनते हुए आंच को हम मीडियम रखेंगे। दस सेकेंड हो गया इसे भूनते हुए। अब इसमें हम 10 से 15 ग्राम किशमिश डालेंगे और किशमिश फूलने तक धीमी आंच पर भून लेंगे। किशमिश अच्छे से फूल गया है, अब इसे हम निकाल लेंगे। अब इसी घी में हम 50 ग्राम कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल डालेंगे। आप मार्केट से भी बुरादा ला के डाल सकते हैं, लेकिन घर के कद्दूकस किए हुए नारियल में ऑयल होता है जो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और लड्डू का स्वाद भी बढ़ा देता है। नारियल को हम धीमी आंच पर हल्का लाल होने तक भून लेंगे। नारियल हमारा अच्छे से लाल हो गया है, अब इसे हम निकाल लेंगे। हमने सारे चीज़ों को भून लिए हैं। अब हम एक एक करके सबको पीस लेंगे। सबसे पहले हम काजू और बादाम को पीसेंगे। हमें इसे मोटा मोटा ही पीसना है। आप चाहे तो चाकू से काट भी सकते हैं। देखिए, इसी तरह हमें पीस लेना है। अब हम इसमें गोंद डालकर एकदम बारीक पीस लेंगे। गोंद भी हमारा अच्छे से पीस गया है। इसे भी हम काजू वाला बर्तन में निकाल कर डाल देंगे। अब इसमें हम खजूर डालकर पीसेंगे। खजूर को हम थोड़ा दरदरा पीसेंगे। खजूर भी पीस गया है, अब इसे भी हम निकाल लेंगे। अब इसी बर्तन में बाकी के चीजें भी डाल देंगे। जिस कढ़ाई में हमने सारे चीजों के भुने थे, उसी कढ़ाई में 1 चम्मच घी डाल के हम गरम करेंगे। घी गरम हो गया है, अब इसमें हम 1 चम्मच खसखस डालेंगे। खसखस को हम 5 से 6 सेकेंड तक भूनेंगे। इसे भूनते हुए आंच को हम लो मीडियम रखेंगे। अब इसमें हम 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच सौंठ पाउडर डालेंगे। हल्दी और सौंठ से खांसी और सर्दी दूर हो जाता है और भी बहुत सारे फायदे हैं इन दोनों के, तो आप इन्हें जरूर डालिएगा। हल्दी और सौंठ को भी 5 से 6 सेकेंड के लिए भून लेंगे। ये अच्छे से भून गया है। अब इसमें जो मिक्सर रेडी किए थे वो डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। हमने अच्छे से मिला लिए हैं। अब हम इसमें 100 ग्राम गुड़ डालेंगे। गुड़ हम इसमें ज़्यादा डालेंगे क्योंकि गुड़ के बहुत सारे फायदे होते हैं। आप चाहे तो गुड़ के जगह शहद भी डाल सकते हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। इसे मिलाते समय आंच को हम एकदम धीमी रखेंगे।
हमने सारी चीज़ों को मिला लिए हैं। अब हम गैस को बंद करेंगे और इसे एक प्लेट में निकाल कर हल्का ठंडा कर लेंगे। हमें इसे पूरी तरह ठंडा नहीं करना है, बस इसे इतना ठंडा करना है कि हम इसे हाथों से छू सकें। लड्डू का मिश्रण हमारा ठंडा हो गया है। अब हम थोड़ा थोड़ा मिश्रण उठाकर लड्डू बना लेंगे। आप अपने हिसाब से लड्डू के साइज छोटा या बड़ा बना लीजिएगा। ये लड्डू बहुत ही गर्म होता है, इसलिए दिन में आप एक ही लड्डू खाइएगा। तो लीजिए, हेल्दी लड्डू तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।